हाय गाइस, वेलकम बैक अनदर व्लॉग वीडियो। आई होप सारे बेहतरीन होंगे। यार आज जो है ना, हम अपनी मर्सिडीज़ को नहलाने जा रहे हैं, वो भी घर में, क्योंकि इतनी गंदी हो चुकी है। नहलाना तो बनता है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके जाना। मुझे नहीं पता, चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। अच्छा जी, तो हम अब आपको मर्सिडीज़ की पहले हालत दिखाते हैं। अच्छा जी, इसको हम ले आए हैं इधर स्टैंड पे, जहाँ हम इसको नहलाएंगे हमेशा की तरह। ये देखें भाई साहब, इस पे गट्टा कितना है, देख लें इसकी हालत। ये देखो, यहाँ पे ऑयल वगैरह निकला हुआ है। इसको आज चमका कर पप्पू कर देना है हमने। उसके अलावा आप मेरी हालत देखें तो मेरी हालत, मैंने अपना हमेशा वाला शाही ड्रेस पहन लिया जिसके साथ हम इसको नहलाएंगे। आप व्लॉग में कंटिन्यू बने रहिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट कर दें। क्या देख रहे हैं, जल्दी करें। सरफ बना लिया हम, जिससे फरारी को नहलाएंगे। भाई चमकाना है ना, देसी जुगाड़ लगाएंगे हम भाई साहब। जी, हमने जो है ना इसको नहला दिया है। अब जो है ना इसको खुश्क होने देने के लिए सूख जाएगी ना, जब इसको कपड़ा मारेंगे ताकि इसके ऊपर चमक वगैरह आ जाए। बाकी इसको मैंने अच्छी तरीके से नहला दिया है। अरे भाई साहब, मैंने दिया इसको नहला। धूप बहुत तेज़ है, मैंने धूप पे खड़ा किया है भाई। बाद में ये चला ही ना भाई, पुराना मॉडल है ना, 2004 मॉडल है, लेकिन है मर्सिडीज़। तो ये देखिएगा इसकी फाइनल हालत आपके कैसी लग रही है। हमारी मर्सिडीज़ वैसे 0 टू हीरो बना दिया मैंने। चमक देखें भाई साहब, इसकी चमक देखें भाई साहब, फुल चमका दिए। अच्छा जी, मैंने दिया इसको नहला, चमका दिया। आप कमेंट करके बताएं कि आप भी अपनी वैसे बाइक को नहलाते हैं कि बाहर से नहलवा कर लाते हैं। आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे एंड। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। खुदा हाफिज़।